नमस्कार दोस्तों फिर से आपसे जुड़ गए और काफ़ी दिनों के बाद हम वीडियो रा, वीडियो ला रहे और हम उम्मीद करते हैं कि आज से फिर हमारा ये ब्लॉग कंटिन्यू हो जाए और आपसे कंटिन्यू जुड़े रहे ऐसे हम आपके लिए प्रयास करते रहेंगे तो दोस्तों बहुत कुछ प्रॉब्लम होने के बाद और बहुत कुछ प्रश्न होने के बाद फिर से आपसे ब्लॉग आप आपके लिए जुड़ गए और नए नए ब्लॉग नए नए एंटरटेन आपके लिए लाते रहेंगे और हमारे से जुड़े रहे और हमारे ब्लॉग देखते रहे तो दोस्तों समय गवाते हुए आजकल ब्लॉग हम फिर से स्टार्ट कर रहे हैं तो गुड मॉर्निंग दोस्तों नया साल हो गया है और दो हजार चौबीस आ गए जनवरी भी जाने वाला है तो हम इस जनवरी के एंड से फिर से हमारा ब्लॉग की स्टार्टिंग कर रहे हैं तो दोस्तों हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहे हमें प्यार बरसाते रहे हमें सपोर्ट करते रहे स्मित की मम्मी आंगड़वाड़ी जा रही है और स्मित तो उसका मम्मी को आंगड़वाड़ी बना मैं ले जावन क्या मुंडड़ा मम्मी ने टाटा कैसे स्मित तो टाटा कह द मम्मी चल जाओ आंगड़वाड़ी

खाता खाता मोबाइल न जो है दोस्तों जो स्मित ने खाता खाता मोबाइल जो टेव है हाल जाओ दोस्तों आज हम जाने वाले अभी नगर की बेस्ट रेसिडेंसी जो नगर में जो रेसिडेंसी है उसमें से सबसे बेस्ट उसमें जो अच्छा सा बगीचा आया हुआ है और बहुत अच्छी लोकेशन पे आई हुई है वो रेसिडेंसी को हम दिखाने वाले हैं तो स्मितू ने भी नाश्ता कर लिया है और स्मितू को भी वहाँ बाग बगीचे में हम आज हम फर जाए बगीचा में जब खेलने के लिए ले जाएंगे आना है बगीचे कहां रहे? ना बगीचा में कहाँ आना है कहाँ जाना है आपको बगीचे में ना। तो चलिए वो इसको तो दादा घर जाना है तो वहां से स्मितु को दादा घर भी ले जाएंगे ठीक है ना

દાદા ઘરે બગીચાને જ દેવું બસ સ્મિતુને સ્મિતુને બગીચામાં જવું નથી આવે દાદાને ઘરે જવું છે ખાશ મિતુ બગીચામાં નથી જાઉં ને ઓકે સારું ચાલો દસ મિતુને પહેલાં દાદા ઘરે મૂકી આવી પછી આપણે અક્ષર રેસિડેન્સીને જોવા જઈએ દસ તો આપીએ દેખ રહે એવો અક્ષર રેસિડેન્સી કા ગેટ હે ત્યાં પે

दोस्तों ये रेसिडेंसी के अंदर आते ही जो राइट साइड में ये बिल्डर के द्वारा बहुत अच्छे मकान बना रहे हैं और बहुत ही अच्छा ये जो आप देख रहे हैं रोड भी बहुत अच्छे बने हुए हैं आगे वहाँ पे वहाँ पे एक बहुत अच्छा गार्डन है और उस तरफ भी एक कॉमन प्लॉट आया हुआ है तो चलिए अब आगे हम जाते हैं और जाएंगे गार्डन के तरफ और हमारी प्रॉपर्टी है हमारा जो मित्र है अनिल भाई वो भी बहुत अच्छा मकान बना रहे हैं वो भी आपको दिखाएंगे आला बटी दोस्तों ये मकान है जो हमारा जो फ्रेंड है अनिल ये अनिल भाई ये बहुत अच्छा मकान बना रहे हैं और उसके बगल में ही हमारा ये प्रॉपर्टी यहाँ पे है दोस्तों तो स्मिथ के साथ अब हम गार्डन में जा रहे हैं दोस्तों रेसिडेंसी जो है वो झुरानगर नगर के पास में ही है आए हुए यहाँ से रेलवे स्टेशन बस स्टैंड सब कुछ यहाँ से नज़दीक होता है और इस रेसिडेंसी के अंदर आप ये देख रहे हैं कि रास्ते भी बहुत अच्छे बनाए हुए हैं और गार्डन भी आपको दिखाएंगे वो भी बहुत अच्छा है कॉमन प्लॉट भी बहुत बढ़िया है और यहाँ पे ये पूरी रेसिडेंसी के अंदर सीसीटीवी कैमरे भी लगाए हुए हैं जिससे आपको बहुत अच्छी सिक्योरिटी भी मिल जाएगी बहुत अच्छा एक मंदिर भी बनाया हुआ है यानी जो सब कुछ सुविधा उसके अंदर रख, इस रेसिडेंसी के जो बिल्डर है उसने रखी है तो इसलिए हमने इस प्रॉपर्टी इस रेसिडेंसी के अंदर प्रॉपर्टी हमने खरीदी और बहुत अच्छी और बहुत अच्छी जगह हमें यहाँ पे ये मिल गई है तो खास बात ये है कि रेसिडेंसी के अंदर आपको चारों तरफ ये बहुत अच्छी हरियाली दिखेंगी जो आप देख रहे हैं सभी जगह पे और सभी रोड के साइड में हमें ये बहुत अच्छे और बहुत बड़े पेड़ दिख रहे हैं सारी जगह हरियाली हुई है और बहुत बड़े बड़े पेड़ है इसलिए इस रेसिडेंसी में हमको बहुत अच्छा एनवायरमेंट मिलने वाला है ऑफिस है मंदिर है અને સુંદર મજાનો આ રેસિડેન્સીનો ગાર્ડન છે અને આ ગાર્ડનનો ગાર્ડનની અંદર જવા માટેનો અહીંયા આ ગેટ આવેલો છે બેસવા માટે અહીંયા મસ્ત બાકડા પણ મૂકવામાં આવેલા છે અને આ છે એનો ગેટ જો સ્મિતુભાઈ ખોલી નાખ્યો આ અક્ષર રેસિડેન્સીનું એક સિમ્બોલિક બનાવ્યું છે અને આ ગાર્ડનમાં જવાનો ગેટ છે અહીંથી આપણે ગાર્ડનમાં જઈ શકીએ છીએ જો અહીં થી પણ જવાય છે અને આ બાજુ થી પણ જવાય છે garden ની અંદર મસ્ત સારા એવા વૃક્ષો પણ વાવી નાખેલા છે અને આ લોન બહુ જ જોરદાર થઈ ગઈ છે તો એ હે અમારી અક્ષર રેસિડેન્સી ઓર આપકો એ પૂરા રેસિડેન્સી કા વ્યૂ દેખાયા ઓર આપ જો એ દેખ રહે છે જો બચ્ચો કે લી ખેલને કા એ સાધન હૈ બચે ખેલ સકતે મિત્રો જો મિત્રો અહિયાંથી છોકરાઓ આની અંદર પણ રમી શકે છે રમવા માટેના પણ સારા એવા સાધનો આવેલા છે લા લપસ્યા છે પછી તમે આ જોઈ શકો છો અહીંયા આ બેઠક છે બગીચો તમે જોઈ શકો છો ત્યાં મોટો સારો એવો બેસવા માટેનો બગીચો છે આ બાજુની સાઈડ બેઠક માટેની વ્યવસ્થા કરેલી છે અને ઓલબાજુની સાઈડ તમે જોવો થોડોક આગળ તો અહીંયા લપસિયા અને હિંચકા અને એવું બધું નાખેલું છે કસરતના સાધનો પણ નાખેલા છે ઉપર હા આવતા રે નીચે તો દોસ્તો આપણે વિડીયોને અહીંયા જ ખતમ કરીએ અને જો તમને વિડીયો ગમે તો લાઈક કરો શેર કરો અને સબસ્ક્રાઇબ કરવાનું ભૂલશો નહીં